Hello dear students, welcome to English class. So in our yesterday's video we have studied what is a sentence. Okay, so a sentence is a group of words that makes a complete sense. It means jab bahut sare words ko is tarah order mein arrange kiya jata hai that it gives a complete meaning, it is known as a sentence. Okay, and we have also studied the rules that we have to follow while writing a sentence. The first one was that we have to begin a sentence with a capital letter, then we have to put a full stop at the end of a sentence, and we have to give finger spaces between the words that we are using to write a sentence. Okay, I think it is clear to you. Okay, now today we are going to learn how we can differentiate whether a given statement is a sentence or not. Okay, जब हम किसी से बात करते हैं तो हमें sentence की जरूरत होती है. When we are in conversation with someone, we need sentence. हम सिर्फ एक word बोल के अपनी जो भी बात है वो नहीं कह सकते, तो उसके लिए हमें complete sentences use करने होते हैं अपने conversation में. Okay, so now today we are going to learn how we can identify the sentences. So the question is, let's take the ones that are sentences and cross out those are not. So here some statements or the sentences are given and we have to take the correct sentence. Okay, if it is giving a complete meaning we have to take it, and if it is not a sentence then we have to cross it out. Okay, so let's do it. The first one is, there are many books in the library. So this is a sentence बिकॉज यहाँ पर हमें कंप्लीट मीनिंग मिल रही है. सो ये सेंटेंस है, सो वी विल टेक इट. ओके, नेक्स्ट इज, बेन हैज ए पेट डॉग. सो हियर ऑल्सो दिस इज ऑल्सो अ सेंटेंस, इट इज मेकिंग अ कंप्लीट सेंस, सो वी आर गोइंग टू टेक इट, इट इज राइट. नेक्स्ट इज द नंबर थ्री, एंड दे. सो देर आर टू वर्ड्स, इन टू वर्ड्स से हमें कोई भी कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है, कुछ भी इसका मीनिंग नहीं निकल रहा है, सो इट इज नॉट अ सेंटेंस. एंड ऑल्सो देर इज नो कैपिटल वर्ड्स यूज, देर इज नो फुल स्टॉप, सो इट इज इनकम्प्लीट, इट मीन्स इट इज नॉट अ सेंटेंस. नेक्स्ट इज, जेन इज माई बेस्ट फ्रेंड. ओके, अगेन या इट इज गिविंग अ मीनिंग, सो इट इज अ सेंटेंस, तो यहां पर हमें इसे टिक करना है. नेक्स्ट इज शार्प. Again, it is not giving any meaning, so it is not conveying any message, so it is wrong, so we'll put a cross. Next is, playing children the are. So यहां पर भी words को order में arrange नहीं किया गया है, so it is not a complete sentence, so cross it. Next is, the apples are sweet. Again, yeah, this is a correct sentence because it is giving a meaning. So the apples are sweet, तो यहां पर हम इसको tick करेंगे. Next is, what is your name? This is also a correct sentence. यहां पर question पूछा गया है, आपका नाम पूछा गया है, और यहां पर जो words हैं वो order में हैं, so this is a sentence, so we will tick it. Next is, was crying. So यहां was crying, who was crying, यहां पर कुछ भी हमें समझ में नहीं आए, कुछ भी क्लियर नहीं है, सो ये इसे हम क्रॉस आउट करेंगे. नेक्स्ट इज, राम वेंट टू गोवा. अगेन हियर द वर्ड्स आर अरेंज, फुल स्टॉप इज गिवेन, देयर इज प्रॉपर फिंगर स्पेस, एंड कैपिटल वर्ड इज यूज्ड इन द बिगिनिंग, सो इट इज अ कंप्लीट सेंटेंस, सो वी विल टेक इट. नेक्स्ट इज, नेक्स्ट जो सेंटेंस आपको दिख रहा है, क्या आपको समझ में आ रहा है कि यहां पर क्या लिखा है? नहीं समझ में आ रहा, क्यों? क्योंकि यहां पर जो स्पेस होने चाहिए वर्ड्स के बीच में वो नहीं है, सो हमें कुछ भी यहां पर क्लियर नहीं है कि ये क्या लिखा हुआ है, क्योंकि वर्ड्स को बहुत ही अटैच करके लिखा हुआ है, सो इट इज नॉट अ करेक्ट सेंटेंस, सो वी विल पुट अ क्रॉस. ओके, नेक्स्ट इज, चेयर गिव प्लीज वन. Again here the words are not arranged properly, so it is not giving a meaning to a sentence, it is not giving a complete sense, so it is not a sentence. So we are learning sentences, and we have already learned how to find out the correct and the incorrect sentence.
Today we are going to learn how to arrange the unscrambled words to make a meaningful sentence. Okay? So यहाँ पर कुछ words दिए गए हैं जो unscrambled है. It means they are not in correct order. तो हमें उन words को सही order में arrange करना है इस तरह से ताकि एक meaningful sentence बन जाए. As I told you earlier that until and unless a sentence gives a complete meaning, it is not a correct sentence. है ना? और कंप्लीट मीनिंग तभी मिलती है जब हमें जो भी वर्ड्स हैं वो सही ऑर्डर में अरेंज हो. एट द एंड वी आर गोइंग टू पुट वहां पर एट द एंड वहां फुल स्टॉप हो और वर्ड्स के बीच में फिंगर स्पेसेस हो. ओके सो यही रूल हम अप्लाई करने वाले हैं जो हम सेंटेंस करेक्ट ऑर्डर में अरेंज करेंगे. ओके सो लेट्स डू इट. द फर्स्ट क्वेश्चन इज पिजन द इज ट्री ऑन द. ठीक सो अब आपको ये दिख रहा है कि ये सेंटेंस इससे कुछ भी हमें समझ में नहीं आ रहा है तो यहां पर करेक्ट सेंटेंस क्या होगा. द पिजन इज ऑन द ट्री. ओके एंड देन द फुल स्टॉप. स्टार्टिंग में जो द हम लिखेंगे वहां पर टी. वी आर गोइंग टू राइट कैपिटल. वी आर गोइंग टू पुट द स्पेसेस बिटवीन द वर्ड्स. सो करेक्ट सेंटेंस वुड बी द पिजन इज ऑन द ट्री. नेक्स्ट वन राइनो द ए हॉर्न शार्प हैज. अगेन दिस इज नॉट करेक्ट. सो करेक्ट ऑर्डर क्या होगा. अ राइनो हैज द शार्प हॉर्न फुल स्टॉप. ओके नेक्स्ट वन आउटसाइड सनी इज इट क्वेश्चन मार्क. अब यहां पर क्वेश्चन मार्क दिया गया है. इट मीन्स हमें सेंटेंस को इस तरह से फ्रेम करना है कि क्वेश्चन निकल के आए. ओके सो करेक्ट सेंटेंस क्या होगा. इज इट सनी आउटसाइड देन द क्वेश्चन मार्क. अगर आपके क्वेश्चन में क्वेश्चन मार्क दे रखा है तो आपको एंड में फुल स्टॉप नहीं यूज करना है. यू हैव टू पुट अ क्वेश्चन मार्क. सो आंसर द सेंटेंस वुड बी इज इट आउटसाइड इट इज इट सनी आउटसाइड. नेक्स्ट वन ईट आई लाइक बनाना टू ए. सो इसका करेक्ट सिक्वेंस क्या होगा. आई लाइक टू ईट अ बनाना. ओके नेक्स्ट वन वेयर एप्पल इज द एंड देन द क्वेश्चन मार्क. सो यहां पर हम क्या लिखेंगे. वेयर इज द एप्पल एंड देन द क्वेश्चन मार्क. है ना क्वेश्चन बना दिया. नेक्स्ट वन सी टॉय माई ट्रेन न्यू एंड देन द एक्सक्लेमेशन मार्क. नाउ इफ इन द क्वेश्चन अ फुल स्टॉप इज गिवन तो आपको सेंटेंस में फुल स्टॉप यूज करना है. अगर सिंपल स्टेटमेंट होता है ना तो वहां हम फुल स्टॉप यूज करते हैं और जहां क्वेश्चन पूछा जाता है वहां हम क्वेश्चन मार्क यूज करते हैं. जहां कुछ फीलिंग्स या एक्साइटमेंट हैप्पीनेस सैडनेस एक्सप्रेस की जाती है वहां पर हम एक्सक्लेमेशन मार्क यूज करते हैं. तो यहाँ एक्सक्लेमेशन मार्क यूज किया गया है. सो आपका जो ऑर्डर सी टॉय माई ट्रेन न्यू. अब इसका करेक्ट ऑर्डर क्या होगा. सी माई न्यू टॉय ट्रेन. सी माई न्यू टॉय ट्रेन एंड देन द एक्सक्लेमेशन मार्क. व्हेन यू गेट अ न्यू टॉय यू गेट एक्साइटेड यू गेट हैप्पी. सिमिलरली ये जिसने भी कहा है वो खुश है तो वहां एक्सक्लेमेशन मार्क पुट किया गया है. नेक्स्ट इज हेल्दी वी ईट फूड. सो इसका करेक्ट सीक्वेंस क्या होगा. वी ईट हेल्दी फूड एंड देन द फुल स्टॉप. अनदर वन योर रिजल्ट्स कैन वेट द प्लीज फॉर. अगेन हियर देयर इज क्वेश्चन मार्क्स. दैट मीन्स वी हैव टू फ्रेम द सेंटेंस टू मेक अ क्वेश्चन. तो हम शुरू करेंगे कैन यू वेट फॉर द रिजल्ट प्लीज एंड देन द क्वेश्चन मार्क. नेक्स्ट वन बिफोर केयरफुली स्टार्ट लिसन राइटिंग यू. अगेन दिस सेंटेंस इज ऑल्सो नॉट इन करेक्ट ऑर्डर. सो लेट्स अरेंज द वर्ड्स इन टू मेक अ कंप्लीट सेंटेंस. सो वॉट वी आर गोइंग टू राइट. लिसन केयरफुली बिफोर यू स्टार्ट राइटिंग. ये बात आपको क्लास में भी कही जाती है कि पहले आप ढंग से सुनो और फिर उसके बाद में आप लिखने का जो भी वर्क है आपका वो शुरू करो. है ना जब तक आप कंप्लीटली कोई बात सुनोगे नहीं आप उसे सही ना तो समझ पाओगे ना लिख पाओगे. सो व्हेनेवर यू आर इन अ क्लास यू फर्स्ट यू हैव टू लिसन अटेंटिवली एंड देन यू हैव टू स्टार्ट राइटिंग. सो दैट इज वॉट इज रिटन दैट लिसन केयरफुली बिफोर यू स्टार्ट राइटिंग एंड द फुल स्टॉप. नेक्स्ट इज टू बॉल थ्रो आई एम रेडी द. ओके सो यहां पर भी करेक्ट सेंटेंस क्या होगा.
I am ready to throw the ball and then the full stop. Okay. Next one. Do want to sit where you? Again, there is a question mark. It means you have to frame a question. So how we are going to write where, what, when, who? ये सारे WH questions होते हैं, है ना? और जब हमें questions बनाने होते हैं, तो हम इनको पहले use करते हैं. Like when हम कैसे use करते हैं? When is your birthday? What भी हम use करते हैं? Like what is this? है ना? और WHO who भी हम use करते हैं? Who is this? है ना? तो इस तरह से ये जो where, what, when, whose, whom ये सारे WH questions होते हैं. जब हमें questions बनाने होते हैं तो हम इन्हें use करते हैं. तो यहाँ पर where दिया गया है तो हम इससे सबसे पहले use करेंगे to frame a question. So हम कैसे लिखेंगे? Where do you want to sit and then the question mark. तुम कहाँ बैठना चाहते हो? Where do you want to sit and then the question mark. Okay? So in this way we can arrange these unscrambled words to make complete sentences. Okay? So इस तरह से आपको पहले देखना है कि जो words दिए गए हैं वो किस order में हैं और फिर उन्हें सही order में arrange करना है और सबसे पहले जो word आप लिखोगे उसे आपको capital में लिखना है और end में जो आप लिखोगे वहां पर अगर वो simple statement है तो वहां आप full stop use करोगे. अगर वो question पूछा गया है तो वहां आप question mark use करोगे और अगर वहां पर कोई feelings express की है तो वहां पर आप exclamation mark use करोगे. And you have to give finger spaces between the sentences. Okay? So, इस तरह से आप कोई भी जो भी exercise आपको दी जाए वो आप easily solve कर सकते हो. Now, again, I am going to send a worksheet related to this question and then you have to solve it in your notebook. Okay? That's all. Thank you and have a nice day.